पाठ का नाम है कोई नहीं पराया और कवि है इसके गोपालदास नीरज। बहुत अच्छा कविता है ये। कोई नहीं पराया मेरा घर सारा संसार है, मैं ना बंधा हूँ देश काल की जंग लगी जंजीरों में, मैं ना खड़ा हूँ जाति पाति की ऊंची नीची भीड़ों में। तो कवि कह रहे हैं कि कोई मेरे लिए पराया नहीं है, दूसरा इंसान नहीं है, सब मेरे अपने हैं और मेरा घर सिर्फ ये चार दीवार नहीं है, पूरा संसार पूरा वर्ल्ड मेरा घर है। ये जो देश है कि इस देश के लोग मेरे अपने हैं, ये दूसरा देश है, इस तरह की जंग लगी जंजीरों में हम बंधे हुए नहीं हैं। मैं ना खड़ा हूँ जाति पाति की ऊंची नीची भीड़ों में, जात पात के नाम पर जो लोग अलग हो जाते हैं, डिफरेंसेस होता है, कवि बोल रहे हैं कि उन सब में हम नहीं हैं। मेरा धर्म ना कुछ स्याही शब्दों का सिर्फ गुलाम है, स्याही शब्दों यहाँ पर पुस्तक के लिए बोला गया है। लोग जो रिलीजियस बुक्स को, कि हिंदू है तो गीता को मानेंगे, मुस्लिम है तो कुरान मानेंगे, तो बोलते हैं ये सब चीज़ मेरे लिए कोई मायने नहीं है, मैं बस कहता हूँ कि प्यार है तो घट घट में राम है, कि अगर प्यार है तो हर जगह, घट घट मतलब हर जगह पे राम दिखेंगे। मुझसे तुम न कहो मंदिर मस्जिद पर मैं सर टेक दूँ, मेरा तो आराध्य आदमी देवालय हर द्वार है, कोई नहीं पराया मेरा घर सारा संसार है। कवि कहते हैं कि तुम हमको ये मत बोलो कि मंदिर मस्जिद में जाकर धोख खाओ पुण्य मिलेगा, मेरा तो आराध्य आदमी है, आराध्य मतलब जिसको पूजा जाए, तो मेरे लिए पूजने लायक आदमी है। देवालय मतलब देव का आलय, जहाँ देवता रहते हो, तो वो मेरे लिए मंदिर नहीं है, हर घर मेरे लिए देवालय है। कहीं रहे कैसे भी मुझको प्यारा हर इंसान है, मुझको अपनी मानवता पर बहुत बहुत अभिमान है, कोई भी इंसान कैसा हो और कहीं भी रहे हमको सारा इंसान प्यारा है, और मेरे लिए मानव, मेरा ये जो अपना मानवता है, इंसानी धर्म है, इस पर कवि को बहुत अभिमान है, गर्व है। अरे नहीं देवत्व मुझे तो भाता है मनुजत्व ही, मतलब देवत्व, देखो यहाँ मीनिंग लिखा हुआ है देवता होने का भाव, तो देवता से ज्यादा हमको अच्छा लगता है मानवता। और छोड़कर प्यार नहीं स्वीकार सकल अमरत्व भी, मुझे सुनाओ तुम न स्वर्ग सुख की सुकुमार कहानियां, मेरी धरती 100-100 स्वर्गों से ज्यादा सुकुमार है, कोई नहीं पराया मेरा घर सारा संसार है। तो कवि कहते हैं कि अमर होना मतलब अमरता, जो कभी नहीं मरता है, तो इन सब चीजों में हमको कोई विश्वास नहीं है, कोई प्यार नहीं, लगाव नहीं है। स्वर्ग का जो इतना कहानी होता है कि स्वर्ग में ये मिलता है वो मिलता है, कोई परेशानी नहीं होता है, ये सबसे भी हमको कोई मतलब नहीं है, मेरे लिए मेरा धरती 100 स्वर्ग के बराबर है। मैं सिखलाता हूँ कि जियो और जीने दो संसार को, जितना ज्यादा बांट सको तुम बांटो अपने प्यार को, खुद भी अपना लाइफ अपने तरीका से जियो और दूसरों को भी जीने दो, और अगर कुछ बांटना ही है तो प्यार बांटो, क्योंकि प्यार सब में बांटने से और बढ़ता है। हंसो इस तरह हंसे तुम्हारे साथ दलित यह धूल भी, दलित मतलब दबा हुआ, तो तुम इस तरह से हंसो कि धरती का धूल भी तुम्हारे साथ हंसे, चलो इस तरह कुचल न जाए पग में पग से कोई शूल भी, सुख न तुम्हारा केवल जग का भी उसमें कुछ भाग हो, फूल डाल का पीछे पहले उपवन का श्रृंगार है। कवि कहते हैं कि तुम चलो इस तरह से कि कोई कांटा तुम्हारा रास्ता ना रोके, सुख तुम्हारा ऐसा होना चाहिए कि उसमें सबको कुछ ना कुछ मिले, सिर्फ तुम्हारा फायदा हो, ऐसा सुख कोई काम का नहीं है। कवि कहते हैं कि जिस तरह से एक फूल है वो एक डाली पर लगा हुआ रहता है, लेकिन वो शोभा पूरे बगीचे का बढ़ाता है, पूरा गार्डन उस फूल के कारण सुंदर लगता है, ऐसा नहीं कि सिर्फ एक पेड़ उसकी वजह से सुंदर लग रहा है। तो ठीक इसी तरह से हम लोगों का सुख होना चाहिए जिसमें सबको खुशी मिले। मुझे मिली है प्यास विषमता का विष पीने के लिए, मैं जन्मा हूँ नहीं स्वयं हित जग हित जीने के लिए। कवि कहते हैं कि मेरे अंदर जो प्यास है वो इस विषमता के विष को पीने के लिए है। विषमता मतलब ये जो भेदभाव है, हम सिर्फ अपने हित के लिए नहीं जीते हैं, जग हित के लिए जीते हैं, इसलिए मेरा जन्म हुआ है। मुझे दी गई आग कि इस तम में मैं आग लगा सकूं, तम मतलब अंधकार। तो कवि के अंदर जितना
जोश है, वो इसलिए है कि आसपास का अंधेरा बुझा सके, लोगों तक अपना बात पहुंचा सके, उनके दिल में ये बात जगा सके। गीत मिले इसलिए कि जग की सारी सारी पीड़ा गा सकूं। मेरे दर्द दिले गीतों को तुम मत पहनाओ हथकड़ी, मेरा दर्द नहीं मेरा है सबका हाहाकार है, कोई नहीं पराया मेरा घर सारा संसार है। तो कवि कहते हैं कि ये गीत सिर्फ मेरा नहीं है, ये सारे लोगों का दर्द है जो इतने लोग कहना चाहते हैं लेकिन नहीं कह पाते हैं। तो इसलिए तुम मेरे गीतों को हथकड़ी मत लगाओ, लोगों तक पहुंचने दो ताकि सबको पता चले कि मेरा कोई नहीं पराया मेरा घर सारा संसार है।